हेलो किड्स, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब लोग? ये देखिए मेरे पास एक बास्केट है और ये इसके अंदर हम लोगों ने ढेर सारे टॉयज डाले हुए हैं। हमने टॉयज डाले हुए हैं। ये सबसे पहले ये क्या है, वो ये हॉर्स है। इस हॉर्स का क्या नाम है मुझे नहीं पता। ये देखो ये कैसे उछल रहा है, डिंग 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 डिंग। ये हेलो कर रहा है, हेलो एवरीवन, हाउ आर यू ऑल। कैसे आप सब लोग? आपको मैं पसंद आया हूँ। ये देखें मैं कैसे चल रहा हूँ, टिंग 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 टिंग। ये देखें ये मैं इतने प्यारे तरीके से चल रहा हूँ। आपको मैं अच्छा लगा हूँ तो मुझे कमेंट्स में बताना। और नेक्स्ट इसके बाद हम लोग के पास क्या है, ये ठोठाई, वाओ। ये देखिए इसको हम लोगों ने ये हाथ पे रख दिया। अभी हम लोग इसको नीचे रखने वाले हैं। ये देखिए हमने इसको नीचे रख दिया है। ये इसकी आईज, ये देखें इसकी आईज देखें। ये इसका कलर पिंक कलर का ये हमारे पास है। इसकी आईज बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। ये हम लोग इसको टैप करके देख रहे हैं, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। और ये देखें ये कितना प्यारा है, ऐसा आप लोग के पास है। ये एक टीचर, ये इसकी ये देखिए जो पर है ये भी बहुत ज़्यादा प्यारे हैं और इसका फेस भी बहुत ज़्यादा प्यारा है। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट हमारे पास कार है। ये कार भी बहुत ज़्यादा प्यारी है। ये देखिए ये कितनी ज़्यादा सुंदर सी कार है। और अभी इसका हम लोग आगे पीछे राउंड एंड राउंड ये आगे पीछे लेकर जा रहे हैं। ये देखिए ये चलते हुए कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है। ये मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। ये देखिए इसके टायर देखिए कितने मोटे मोटे प्यारे से टायर हैं इसकी। ये आप देख सकते हैं। इसको भी हम लोगों ने यहाँ पर रख दिया है। और ये देखिए हमारे पास एक ये था ठोठा है, इसको भी हमने इसके पास रख दिया है। दूसरा हमारे पास हॉर्स था और तीसरा वो अभी हम लोग ये क्या है, वो पपी पपी सब पपी भू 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 भू। ये देखिए पपी भी बहुत ज़्यादा प्यारा है। इसको भी हम लोग लेकर जा रहे हैं। ये कितनी प्यारे तरीके से चल रहा है, ये आप लोग देख सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अभी हम लोग इसको इधर रखेंगे, इधर रख लेते हैं इस ठोठोस के पास। और हम लोग नेक्स्ट हमारे पास क्या होगा वो भी हम लोग देखेंगे। पाउ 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 पाउ। ये देखिए हमारे पास डॉगी है। डॉगी का बच्चा पपी है, पपी। दिस इज अ पपी नॉट अ डॉगी। वाह, ये आप सबको हेलो कर रहा है। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? ये हमारे पास थर्ड प्राइज है, ये भी बहुत ज़्यादा प्यारा है। ये भी आप सबको हेलो कर रहा है। हेलो हेलो। नेक्स्ट हमारे पास हॉर्स है, ये सो गया है तो हम लोग इसको उठा दिया है। और ये भी आपको हेलो कर रहा है। मैं वापस सोने वाला हूँ। ये हमारे पास कार है, ये भी बहुत ज़्यादा प्यारी है। ये चार चीज़ें हमारे पास है, ये बहुत ज़्यादा प्यारी है। अब इस और बास्केट में क्या है ये मैं आपको नेक्स्ट एपिसोड में बताऊंगी। हमारा दूसरा पार्ट भी देखिए और देखिए हमारी बास्केट से और क्या क्या निकलता है। बाय बाय।